गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज हम जानेंगे एक ऐसा नुस्खा जो आपके लगातार चल रहे खांसी को, छाती में जमा हुआ कफ को कम करेगा, नॉर्मल करेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको इसके लिए 3 से 4 कली लहसुन यानी गार्लिक लेना है। इसको थोड़ा सा क्रश करना है। साथ में आपको छोटा सा टुकड़ा अदरक का लेना है, इसको भी क्रश करके लेना है। और आपको 4 से 5 तुलसी के पत्ते लेना है, जिसको भी थोड़ा सा क्रश करके कूट कर लेना है आपको। ये 3 कंटेंट आपको 200 ml वाटर में डालना है और इसको जब तक उबालना है तब तक ये वाटर 100 ml ना रहे, यानी इसका 50% ना हो जाए। और इसको छान कर आपको पीना है। सुबह शाम 2 टाइम इसको पीना है। इससे आपकी लगातार चल रही खांसी, छाती में बल जमा हुआ कफ, ये भी कम होगा और आपको बहुत सा आराम मिलेगा। थैंक यू।